हेलो फ्रेंड्स, तो देख सकते हैं आरआरबी असिस्टेंट लोको पायलट का नोटिफिकेशन आ गया है, जिसका मिनिमम क्वालिफ़िकेशन 10th प्लस आईटीआई है। और कल से इसका एप्लीकेशन फॉर्म भरना शुरू होगा और लास्ट डेट 19 फ़ेब है। और इसमें टोटल वैकेंसी 5696 है, जो कि वैसे तो बहुत कम है इस बार पहले के मुकाबले में।